क्या पॉल्यूशन बढ़ते ही आप भी जूझने लगते हो कफ कंजेशन और इरिटेशन से? हम में से बहुत लोग सीधा कफ सिरप लेने लगते हैं, पर पता है रिसर्च कहता है मोस्ट कफ सिरप्स डोंट एक्चुअली क्योर कफ। ये सिर्फ सिम्टम्स को ही सप्रेस करते हैं और कुछ में तो अल्कोहल और कोडीन होता है जिससे ड्राउजीनेस और डिपेंडेंसी रिस्क बहुत बढ़ जाता है। इसीलिए कुछ नेचुरल हैक्स ट्राई करो। स्टीम लेने से म्यूकस क्लियर होता है और अगर इसमें 2 से 3 ड्रॉप यूकेलिप्टस ऑयल डाल लो तो इससे इनहेल करने से एयर फ्लो बहुत इंप्रूव होता है। हनी और जिंजर तो क्लिनिकली प्रूवन है ही, ये थ्रोट को सूद करते हैं और कफ को रिड्यूस करते हैं। तो इस स्मॉग सीजन आप भी कुछ नेचुरल ट्राई करो और केमिकल से बचो।